ब्रह्मोस मिसाइल मिसफायर घटना के सिलसिले में मंगलवार को भारतीय वायुसेना (IAF) के 3 अधिकारियों की सेवाएं समाप्त कर दी गईं। घटना के लिए जिम्मेदारी तय करने सहित मामले के तथ्यों को स्थापित करने के लिए गठित एक कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कर्नल ने पाया कि 3 अधिकारियों द्वारा मानक संचालन प्रक्रियाओं (SOP) से विचलन के कारण मिसाइल की आकस्मिक फायरिंग हुई। यह भी पढ़े पाक में आकस्मिक मिसाइल फायरिंग में IAF की जांच में ग्रुप कैप्टन की संलिप्तता का पता चलता है। ब्रह्मोस मिसाइल गलती से एक एयरबेस से दागी गई और पाकिस्तान के अंदर मियां चन्नू नामक स्थान पर उतर गई। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने मार्च में कहा था कि उस घटना की उच्च स्तरीय जांच का आदेश दिया गया था जिसमें पाकिस्तानी क्षेत्र में मिसाइल का आकस्मिक प्रक्षेपण शामिल था। राज्यसभा में बोलते हुए राजनाथ सिंह ने कहा, दुर्भाग्य से मार्च में एक मिसाइल गलती से लॉन्च हो गई थी।